स्टूडेंट्स ओपन एक्सरसाइज 7.2 पेज नंबर 124 नाउ वी डिड 6 क्वेश्चंस टुडे वी हैव टू डू द 7th क्वेश्चन लेट्स स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 7 इज ABC is a right angle triangle in which angle A is 90 and AB is equal to AC. There is a right angle triangle. ABC is a right angle triangle in which angle A is 90, so B and C we can take anywhere. And AB is equal to AC. AB किसके इक्वल है AC के we have to find angle B and C this is 90 obviously these are acute angle it is very easy see beta given you will write same ABC is the right angle triangle with angle A 90 and AB is equal to AC now here we have to find so you will write to find angle B and angle C In triangle ABC, AB is equal to AC. This is given. See, beta, AB के सामने कौन सा angle है? C. AC के सामने कौन सा angle है? B. If the two sides are equal, then the angles opposite to them will be equal. This implies angle C is equal to angle B. Angles opposite to equal sides are equal. This you will write the full reason. Hurry up quickly, be fast. Now, we can say angle B, A plus B plus C is 180 degree. Angle sum property. This is 90. C is equal to B. So, in place of angle C, we can write angle B. It is Twice of angle B is 90. 90 उधर जाके minus हो जाएगा. And thereby we get angle B is 45. This implies angle C is also 45. Note down. Any doubt? It was very easy. Now come to the next question. Question number 8. Show that the angles of an equilateral triangle are 60 degree each. Now, what is given to us? We have been given that there is a triangle which is an equilateral triangle. हमने क्या show करना है? कि उसके सारे angles क्या हैं? 60 degree. So write down given. ABC is an equilateral triangle. ABC is an equilateral triangle. Triangle हम अपने तरफ से ले लिया, ठीक है? To find all the angles of triangle. Now see बच्चे. Now. See, triangle ABC is an equilateral triangle. It means all the sides are equal. If all the sides are equal, then obviously all the angles will be also equal to each other. AB BC के बराबर है, तो angle A is equal to angle C. ये लिखना पड़ेगा, ठीक है? कि AB is equal to BC, तो BC के opposite angle A, AB के opposite angle C. A और C equal आ गए, फिर ले लो कोई भी दो दूसरी sides, AB and AC ले लो. AB के सामने C, AC के सामने B, ठीक है? Angle A is equal to CE, angle C is equal to B, so it implies all the three angles are equal to
अगर वी नो ए प्लस बी प्लस सी 180 डिग्री, तीनों एंगल्स इक्वल है, तीनों एंगल्स ए बी सी, बी और सी को ए लिखेंगे, देयरफॉर वी विल गेट एंगल ए इज 60. इफ ए इज 60 देन बी इज आल्सो 60, सी इज आल्सो 60. आई होप इट इज क्लियर. सो राइट डाउन ट्राइंगल ए बी सी is an equilateral triangle, therefore AB is equal to BC, is equal to CA, two sides equal and now AB is equal to BC, this implies AB ke samne angle C, BC ke samne angle A. Angles opposite to equal sides are equal. Also, AB is equal to AC. AB is equal to AC. AB के सामने C, AC के सामने B. Angle C is equal to angle B. Now you can see angle C is equal to A. Angle C is equal to B. This implies, I will write here, this implies angle from 1 and 2, from 1 and 2 we can see these are the two equations. From 1 and 2 we can see angle A is equal to angle B is equal to angle C. Now we know angle A plus angle B plus angle C is 180 degree. एंगल सम प्रॉपर्टी, बेटा बी और सी को ए के साथ रिप्लेस कर देंगे, ट्राइस ऑफ एंगल ए 180, एंगल ए कितना आ गया 60, देयरफॉर एंगल ए एंगल बी एंगल सी सारे कितने हैं. Done? Any doubt? So now, further, 7.2 is finished. Now see, beta, on page number 125 पे आपको SSS rule दिया, theorem 7.4. You all know that if all the three sides of one triangle is equal to the three sides of another triangle, then again the triangles are congruent by triple S rule. On next page you have right RHS rule. I hope you all remember RHS rule. Look here on the board. We will discuss it once again. Suppose there are two right triangles. ठीक है, वन RHS रूल. RHS रूल मीन्स राइट एंगल हाइपोटेन्यूज साइड. राइट एंगल हाइपोटेन्यूज साइड मीन्स फॉर व्हेन एवर RHS रूल इज अप्लाइड ऑलवेज द ट्राइंगल इज राइट एंगल ट्राइंगल. ठीक है, एंगल एक है 90 और एक hypotenuse है और एक साइड है. मीन hypotenuse is also the side of a triangle. This the side opposite to 90 degrees hypotenuse. ये साइड इसके इक्वल है, इन दोनों में से कोई भी ले लो, ये साइड मान लो इसके इक्वल है. सो नाउ द ट्राइंगल्स आर congruent. एक एंगल और दो साइड, यू हैव डन इन 7th क्लास ऑल्सो राइट, एंड इन द बिगनिंग ऑल्सो आई टोल्ड यू
There is no such rule. A triple S या ट्रिपल एस ए, ऐसा कोई रूल नहीं होता. There is no such rule. A double S और डबल एस ए, मतलब जिसमें दो साइड इकट्ठी आए, तो आप जैसे हम दो एंगल्स इकट्ठे आते हैं तो हम लिखते हैं ना ए एस रूल. ए एस रूल होता है बट ए डबल एस रूल नहीं होता. अगर आप इसको लिखोगे द ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट बाय एंगल साइड साइड, यू विल नॉट गेट एनी, यू विल नॉट गेट द मार्क्स. बिकॉज व्हेनेवर टू साइड्स आर टुगेदर एंड द ट्राइंगल इज राइट हैंड साइड, तो आप लिखोगे राइट एंगल. अब इसमें भी देखो, एक हाइपोटेन्यूज होना चाहिए, राइट एंगल हाइपोटेन्यूज साइड. मान लो ये इक्वल ना हो, ये इक्वल हो, तो कौन सा रूल लगेगा? साइड एंगल साइड. ऐसा नहीं है कि राइट एंगल ट्राइंगल पे कोई और रूल नहीं लग सकता, लग सकता है, बट आरएचएस रूल जो है वो सिर्फ राइट एंगल ट्राइंगल में लगता है. वो आपने देखना है कि अगर एक हाइपोटेन्यूज है, एक साइड है और कोई भी 90 डिग्री सॉरी एंगल है, तो रूल का नाम क्या लिखना है? आरएचएस रूल. ठीक है, किसी भी ट्राइंगल में ए डबल एस रूल अप्लाई नहीं करना. अगर आप सपोज ए डबल एस रूल अप्लाई करके आपको लग रहा है कि ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है, इसका मतलब आपका क्वेश्चन गलत है, आपने कुछ और सोचना है, कोई और रीजन होगा उसे. फाइन, एनीवन वांट्स टू आस्क एनीथिंग? चले आगे. नाउ ओपन एक्सरसाइज 7.3. फर्स्ट क्वेश्चन, ना ध्यान से समझना आप ये क्वेश्चन. इट हैज फोर पार्ट्स टू प्रूव. ट्राइंगल एबीसी एंड ट्राइंगल डीबीसी आर टू आइसोसेलेस ट्राइंगल्स ऑन द सेम बेस एबी. समटाइम्स फिगर इज नॉट गिवन, तो देखो कैसे बनाएंगे. कहते एक ट्राइंगल एबीसी है और एक ट्राइंगल डीबीसी है. On the same base BC and vertices A and D are on the same side of BC. और जो vertices A और D हैं वो एक ही साइड पे हैं. आप ऐसे नहीं बना सकते ऐसे ABC A और DBC A, no. Because the vertices are on the same side, right? If AD is extended to intersect BC at P, AD को join किया, extend किया to intersect BC at P. So we have made our figure. Now we have to prove. Look here, beta. First of all, I will explain you all the parts. Then we will write. अब हमें सबसे पहले क्या prove करना है? ABD is congruent to ACD. Look on the board. ABD is congruent to ACD. ये triangle isosceles है पूरा वाला. इसका मतलब AB is equal to AC. ठीक है? DBC triangle is also isosceles. It is given. ये DBC. ये isosceles है तो हम कह सकते हैं कि ये वाली साइड इसकी इक्वल. Yes. And ADAD common. So by SSS rule we can say the triangle ABD is congruent to AC. First part true. अब जब हमने दो triangles को congruent कर दिया, तो उसके बाद हम ये लिख सकते हैं कि ये वाला angle इस एंगल के इक्वल है बाय सीपीसीटी. और बच्चे ये वाला जो एंगल है, ये वाला ना, इसको भी आपने लेना है. ये भी इसी ट्रायंगल में आ रहे हैं, ऊपर वाले ट्रायंगल में. इफ दिस टू ट्रायंगल का कॉन्ग्रुएंट, देन वी कैन से एंगल 1 इज इक्वल टू 2 एंड 3 इज इक्वल टू 4 बाय सीपीसीटी, बिकॉज़ दिस दीस आर गोइंग टू बी यूज्ड फर्दर. सेकेंड पार्ट क्या कहता है? ए बी पी ए सी पी. ए बी पी एंड ए सी पी, इन दोनों ट्राइंगल्स को हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है. नाउ अगेन वेरी इजी. ए बी इज इक्वल टू ए सी, एंगल 1 इज इक्वल टू 2, वी हैव जस्ट प्रूव्ड अबव, एंड ए पी ए पी कॉमन. देयरफॉर बाय साइड एंगल साइड द ट्राइंगल्स आर अगेन कॉन्ग्रुएंट. ठीक है, इतना करते हैं फिर आगे समझाऊंगी. राइट डाउन गिवन.
Triangle ABC and DBC are isosceles triangle. Triangle ABC and triangle DBC are isosceles triangles such that AB is equal to AC and BB is equal to BC. बस वो AD इज एक्सटेंडेड वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है. Fine. To prove better, leave the space small. You have to write all the four parts what is written in your book. Now, prove first part in triangle ABD and triangle ACD. AB is equal to AC. BB is equal to DC. This is given. अभी हमने लिखा है given में. And AD is equal to AD common. Therefore, triangle ABD is congruent to triangle ACD by triple S rule. This implies angle 1 is equal to 2 and angle 3 is equal to angle 4 CBCD. Done. Anyone who is still writing can raise the hand, so I'll wait. Okay, bete. चलो आगे देखेंगे ट्राइंगल ए बी पी ए सी पी को मैंने अभी आपको समझाया है. फॉर द सेकेंड पार्ट इन ट्राइंगल ए बी पी एंड ए सी पी. Again, AB is equal to AC. Given, AP is equal to AP common. And angle 1 is equal to angle 2. Proved above. Therefore, triangle ABP is congruent to triangle ACP. By side angle side rule. Side angle side rule. ठीक है. अब देखो बच्चे ये दोनों बड़े ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने का क्या क्यों किया है. इसके बाद देखो ये हमें प्रूफ के लिए बोला था. अब आगे कहते थर्ड पार्ट में हमने प्रूफ करना है एपी बाइसेक्स एंगल ए as well as angle D. अगर ये ट्राइंगल है this is AP. इसका मतलब AP bisect angle A. It means what we have to prove that this angle is equal to this. वो तो हमने अभी प्रूव किया है ना. And it bisect angle D also. ये D है. इसका मतलब हमने भी ये क्या प्रूव करना है. अब फाइव ये एंगल इसके अभी देते हैं इसके नंबर. बात समझ में आ गई. What we have to prove in our third part that AP bisect angle A as well as angle D. So we need to prove angle 1 is equal to angle 2 that we have already proved. And now we have to prove that this angle 5 is equal to this angle 6. For that we will use this 3-4 which we have already proved equal. ये आपको equal prove करनी है.
ठीक है। फोर्थ पार्ट में क्या कहते हैं, एपी इज द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ बीसी, दैट दिस एपी इज द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ बीसी। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ बीसी मींस कि ये जो एपी है वो परपेंडिकुलर भी है, ये 90 प्रूव करना है, परपेंडिकुलर भी है और बीसी का बाइसेक्टर भी है, मींस बीपी इज इक्वल टू सीपी, दिस वी नीड टू प्रूव एंड वी नीड टू प्रूव दैट एंगल बी इज इक्वल दिस। ये ले लो 7 और 8 क्या है 90। इतना समझ आया आपको कि हमने प्रूव क्या करना है सबको? हाँ जी धीरे दोबारा बताऊं? मैम प्लीज एक्सप्लेन द थर्ड पार्ट। यस यस, थर्ड पार्ट में बेटा वो कहते हैं कि हमारे पास ये एक ट्रायंगल है ए बी सी एंड इन दिस वी आर सेइंग दैट देयर इज अ लाइन एपी, वी हैव टू प्रूव दैट एपी बाइसेक्ट एंगल ए। अगर एपी एंगल ए को बाइसेक्ट करता है मतलब एंगल ए को दो हिस्सों में डिवाइड करता है, 1 2 1 2 के इक्वल है, ये हमने ऑलरेडी प्रूव किया अपने फर्स्ट पार्ट में। एंड एपी बाइसेक्ट एंगल डी आल्सो, इट मींस वी हैव टू प्रूव एंगल 5 इज इक्वल टू 6, दिस आई विल टेल यू हाउ टू प्रूव। ठीक है, प्रूव क्या करना है अभी आपने ये समझना है। सो आई होप इट इज क्लियर व्हाट यू हैव टू प्रूव इन थर्ड पार्ट। फोर्थ पार्ट में आपने प्रूव करना है कि ये जो एपी है वो क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब कि वो जो लाइन है दैट इज परपेंडिकुलर टू द बेस, मींस 90 डिग्री है एंगल बेस पे बनाता, और बाइसेक्टर मींस ये जो लाइन है वो बेस को दो इक्वल हिस्से में डिवाइड करता है। अब ये देखो, जब हमने ये बड़ा ट्रायंगल प्रूव किया ए बी पी एंड ए सी पी, तो हम लिख सकते हैं दैट बीपी इज इक्वल टू सीपी, ऑब्वियसली सीपी सीटी, एंड एंगल 7 इज इक्वल टू 8, अगेन सीपी सीटी। 7 8 को हमने 90 प्रूव करना है, वो बाद में करेंगे। अगर ये दो ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं, ये वाले बेटा, तो हम लिख, ये वाले ट्राइंगल अभी हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूव किए, अगर ये दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट है देन वी कैन से दैट बीपी इज इक्वल टू सीपी, CP is equal to CP and this angle is equal to this angle, right? So here we will write BP is equal to CP and angle 7 is equal to angle 8 CP CT. Fine? So note down this much. Fine. Now third part. In third part we need to prove. Now we will write. Now angle 1 is equal to angle 2. Proved above. PA means proved above. This implies AP bisects angle A. ये हमने लिख देना है, ठीक है? उसके बाद हमने क्या प्रूव करना है, that AP bisects angle D. उसके लिए देखो, यहां देखो बेटा, ये लाइन है ऐसे, ये एंगल 3, ये 4, ये 5, ये 6. आप देख सकते हो ये स्ट्रेट लाइन है ये वाली, और ये दोनों एंगल्स कैसे हैं, लीनियर पेयर बनाते हैं 180, ठीक है? तो इधर देखो, नाउ एंगल 3 प्लस एंगल 5 इज 180, ऐसे लिखो आप सिंपल तरीके से। एंगल 340 इक्वल है, दोनों में
180 में से माइनस कर दो. ऑल द स्टेप्स यू नीड टू रिमेंबर. 3 4 के इक्वल है. आपको पता है 3 प्लस ये वाला एंगल 180 है. अगर हम इस 180 में से इसको माइनस कर देंगे हमारे पास क्या आएगा, एंगल 5. सिमिलरली 180 में से एंगल 4 को माइनस कर देंगे क्या आएगा, एंगल 6. ये बात क्लियर है सबको, ठीक है? अदरवाइज आप लिखोगे 3 प्लस 5 180, 4 प्लस 6 180, ऐसे. फिर 3 प्लस 5 इज इक्वल 3 प्लस 5 180, 4 प्लस 6 180. ये 180, 4 प्लस 6 180. 3 4 के इक्वल है तो 5 6 के इक्वल आ गया. ऐसे करवा दो और इट इज क्लियर. प्लीज टेल मी, आई नीड टू नो इज दिस स्टेप क्लियर, दैट इफ वी आर सबट्रैक्टिंग angle 3 and angle 4 from 180, we will get angle 5 and angle 6. This implies 80 bisects angle B. Fine. Note down. Any doubt till here? Now, fourth part, AP is the perpendicular bisector of BC. Fourth part ke liye dekho. Now, PP is equal to CP and angle 7 is equal to 8 root above. Now हमने फोर्थ पार्ट में प्रूव क्या करना है, PP is equal to CP and 7 is equal to 8, 90 degree. हम लिख सकते हैं angle 7 plus 8 is 180 degree. Linear pair 7 और 8 equal है तो 8 को 7 से replace कर दो. Twice of angle 1780. So angle 7 कितना आ गया, 90. This implies angle 8 is also 90. Therefore, AP is perpendicular bisector of BC. This is the only method to do this sum. There is no other way out. कोई shortcut नहीं होता ऐसे questions में. One part is linked to the other part. You need to understand. It is very easy. When you revise it 2 times, 3 times, then it will get set in your mind कि हाँ जी ऐसे करना है ये क्वेश्चन. नोट डाउन ये ज्योमेट्री क्वेश्चन बेटा. इट इज नॉट कि हाँ जी ये आ गया अब अपने आप ही प्रूव होता जाएगा, कुछ कंसेप्ट क्लियर है अगर हो सकते हैं, बट फिर भी एवरी क्वेश्चन इज डिफरेंट सो यू नीड टू रिवाइज इट. सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन थरली रिवाइज करोगे तो जाके कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन आता है तो उसमें थोड़ा बहुत प्रूफ को अटेम्प्ट कर पाते हो आप. Done. I hope it is clear. Any doubt to anyone? Harnoor is there in the class. Harnoor, raise your hand. Yes, Harnoor.
I need to talk to you. Raise your hand. You will be marked absent if you will not talk to me in the class now. For 1 week, I'll mark you absent. Anya. Hanji Harnoor, are you listening? Aparan, iski present mat lagana aap. Mark him absent. Daily he comes at 8:58. Today he came at 8:54. And I think he is coming only for the attendance. He is not listening. See? Not raising the hand also. It means only joined but not present. Haan, gaya. Video on karo. वीडियो ऑन करो. कोई बात नहीं, अपने घर दिखा दो, अपना खुद नहीं देखना रेडी नहीं हो तो. हरनूर जहां बैठे हो वो दिखा दो. समझ रहा मेरी बात? अनम्यूट किया, अनम्यूट नहीं हो रहे, क्या बात है? आई डोंट नो व्हाई यू आर नॉट बीइंग अनम्यूटेड. हरनूर फ्रॉम टुमारो प्लीज बी ऑन टाइम. बच्चे 8:30 पे क्लास है, 8:30 पे क्लास में एंट्री होनी चाहिए आपकी. रोज आप लेट आते हो. ठीक है. ऑल राइट स्टूडेंट्स, सी यू टुमारो. Take care.